Hey guys, and today we're going to start our first lecture, that is for CNC. So first of all, let me show you which tools and data we are going to use. So हमारा जितना भी content होगा वो कहाँ से आएगा, because let me explain as I have explained previously too in my last video that कि हमारे पास जो 3 weeks given है, that is until 26th of April. That are actually for Linux, and then हमारे पास जो फोर्थ वाला वीक है दैट इज़ फॉर द क्विज एंड माइट बी फॉर द क्विज प्रिपरेशन. सो उस वीक को तो हम एक्सक्लूड कर देते हैं, वहाँ पे सिर्फ 3 वीक्स हैं लिनक्स के लिए. सो वी हैव टू सम अप अवर डेटा. अब हमारा डेटा कौन कौन सा है लिनक्स का? पहला है हमारे पोर्टल की वीडियोस. द वेरी फर्स्ट थिंग दैट इज़ हमारे पोर्टल की वीडियोस अंटिल दिस थर्ड सेक्शन. I hope you guys are understanding it. And then उसके बाद हमारे पास 2 PDFs हैं. First is essential Linux commands and the second one is the official Linux book. That is the official Linux book, and we have 2 starting this book that constitute about 114 pages. Okay, and then we are able to pass this quiz, this one. And then further things that we have to study are some further links given by PIC that are about this. Yes, this the Linux command practice for beginners in Urdu, and we have to practice this video for our lecture. So I hope you guys are understanding the syllabus. के 2 PDFs हैं, पोर्टल की वीडियोस हैं. अभी तक जो PIC ने एक एक्सेप्शनल लिंक दिया है दैट इज़ लिनक्स कमांड्स का, एंड दैट्स इट. अभी तक हमारे पास सिर्फ यही चीज़ें आई हैं, और हमारे लेक्चर में से ही हमारे लिनक्स की स्लाइड्स हैं, दैट इज़ दिस वन. सो हमारे पास ये कुछ चीज़ें गिवन हैं फॉर द सेक टू स्टडी. एंड देन लेट्स स्टार्ट दिस. सो फर्स्ट ऑफ ऑल क्लाउड नेटिव कंप्यूटिंग के वीडियो लेक्चर्स हैं, एंड देन उसके बाद हमारे पास जो सेकेंड थिंग है दैट इज़ कि हमारे पास क्लाउड नेटिव के PDFs हैं. सो दीज 2 थिंग्स आर रियली अ गुड फॉर आवर सेक्शन. सो लेट्स स्टार्ट. दैट इज़ we are going to start with our videos over here. Okay, here we go. So we are going to start our first video. That was the first part actually, that was for introduction, and उसके अंदर हमारा पहला लेसन था that is welcome to PIC, and their goal was to train the students for the latest technology. So welcome abroad की एक वीडियो थी, वेलकम अबॉर्ड की वीडियो थी दैट कॉन्स्टिट्यूट लेक्चर फ्रॉम ज़िया खान साहब, एंड उन्होंने कहा कि we all guys have to make struggle to increase the software development export of Pakistan, जो कि अभी 1 बिलियन है, और इंडिया एज कम्पेयर टू अस 137 मिलियन की सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट एक्सपोर्ट कर रहा है. देन उन्होंने बताया 25,000 ग्रेजुएट्स आर पासिंग आउट, एंड फ्रॉम देम ओनली 2,500 आर गेटिंग द जॉब. अब उसका एक वन मेजर रीज़न ये है कि बहुत सारे लोग डिग्री ले लेते हैं बट दे डोंट नो व्हाट दे हैव डन विद दैट डिग्री. इधर उधर से लेकर प्रोजेक्ट्स दे दिए, इधर उधर से लेकर कुछ भी करके तो डिग्री पास कर दी. सो उसका फ़ायदा कोई नहीं होता, एंड वन डे यू ऑल गाइस सफ़र, क्योंकि उस डिग्री की कोई वर्थ नहीं रहती है, आपके उस टाइम की कोई वर्थ नहीं रहती है, एंड यू हैव वेस्टेड योर 4 years फॉर अ डिग्री जिसकी उम्मीद थी आपको कि यार ये डिग्री मुझे जॉब दिलवाएगी, ये डिग्री मुझे रिस्क दिलवाएगी, एंड आपके सिर्फ नेग्लिजेंस की वजह से और अपने कुछ शुगल मेले की वजह से आपने वो 4 साल अपने बिल्कुल ख़राब कर दिए जस्ट फॉर द सेक ऑफ सम बंक्स एंड सम क्लासेस, एक्सेप्शनल डिस्कशंस. सो काइंडली अपने टाइम को वर्थेबल बनाएं. आप कुछ भी कर रहे हैं, सो ट्राई टू इन्वॉल्व योर सेल्फ प्रैक्टिकली इन दैट स्पेसिफिक थिंग, क्योंकि टाइम किसी के लिए नहीं रुकता, टाइम चलता रहता है, एंड वन डे व्हेन यू गाइस ऑल थिंक कि हम बहुत कुछ
कुछ अटेन कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारा टाइम वेस्ट करने के बाद व्हेन यू रियलाइज दिस यू कैन अटेन, तो शायद वो टाइम जो आपने वेस्ट किया अगर उसको आप वेस्ट करने की जगह बिल्ड कर लेते तो आज आप कुछ अटेन कर सकते थे. So it's a very sincere suggestion to all the guys who are listening this video कि kindly अपने टाइम को वर्थेबल बनाओ. कुछ भी कर रहे हो, try to make yourself a good model of practice. I hope you guys are understanding. Then हमारे पास कुछ सिलेबस की डिस्कशन हुई इस वीडियो के अंदर. दैट वाज कि हमारे क्वार्टर्स के अंदर जो सिलेबस डिवीजन है वो कैसे की गई है. देन उसके बाद गाइस इस तरह की कुछ छोटी छोटी डिस्कशंस हुई एंड देन कुछ PIC के ऑनर्स के बारे में डिस्कशन हुई. दैट्स इट. उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट वीडियो आई दैट वाज फ्रॉम द सेम पार्ट, इंट्रोडक्शन के पार्ट से थी एंड उसका लेसन 2 वाज क्लाउड नेटिव प्रोग्राम ओवरव्यू कि ये प्रोग्राम एक्चुअली है क्या एंड देन व्हाट वी आर गोइंग टू डू इन दिस पर्टिकुलर कोर्स. सो इसके अंदर एक तो उन लोगों ने थोड़ा सा क्लाउड कंप्यूटिंग का इंट्रोडक्शन दिया कि क्लाउड कंप्यूटिंग एक्चुअली है क्या, क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं पता था. एंड देन इसके बाद उन्होंने बताया कि सिलेबस कैसे डिवाइड किया जाएगा क्लाउड कंप्यूटिंग के इस कोर्स के अंदर. तो सबसे पहली चीज़ जो उन लोगों ने हम लोगों को एक्सप्लेन की दैट वाज लेट मी गो हियर. No, here. Okay, so here I am having my own PDFs जो कि मैंने खुद बनाए हैं एंड जो मैं पढ़ती हूँ उससे रिलेटेड वीडियो बना लेती हूँ एंड उससे रिलेटेड एक PDF खुद से जनरेट कर लेती हूँ. सो ये मैंने खोली थी लिनक्स की वो स्पेसिफिक स्लाइड्स जो हमें आमिर बेंगर की बनी हुई है, बिकॉज दानियाल नगौरी की अलग है और आमिर बेंगर के अलग हैं. सो आप जिस टीचर को फॉलो कर रहे हो उस टीचर की जितने भी पर्टिकुलर डाटा है स्पेसिफिक पोर्शन से स्पेसिफिक टॉपिक से रिलेटेड उसको इकट्ठा करने की कोशिश करें. सो ये मेरा अपना बनाया हुआ PDF है. सो इस PDF के अंदर मैंने खुद से अपनी समझ के मुताबिक इंफॉर्मेशन ऐड की हुई है कि टीचर ने क्या चीज़ एक्सप्लेन की एंड हाउ दे हैव गिवन अस द एग्जांपल. बिकॉज मैंने आपको बताया कि मेरे जो लैपटॉप है वो मेरी होल द बुक है, यानी मेरी इंजीनियरिंग की है, मेरी रजिस्किल की है, सो अब मेरी PIC की है. सो मेरी लैपटॉप मेरे लिए बहुत ज़रूरी है अगर मैंने पढ़ना है तो इसके बगैर मैं कुछ नहीं कर सकती. सो मेरे जिस तरह मेरे लिए खाना इंपॉर्टेंट है वैसे मेरे लिए मेरा लैपटॉप इंपॉर्टेंट है. सो आई होप यू गाइस आर अंडरस्टैंडिंग इट. आफ्टर दैट हमारे पास जो फर्स्ट वीडियो आई थी दैट वाज अबाउट वेलकम अबोर्ड. एंड आई हैव एक्सप्लेन दैट वीडियो एंड देन उसके बाद हमारे पास उसी पार्ट के अंदर इंट्रोडक्शन के पार्ट के अंदर सेकेंड वीडियो थी दैट व्हाट इज क्लाउड कंप्यूटिंग. So it was an overview about it, what is cloud computing program is and what we are going to do it. So सबसे पहले तो चीज़ ये कि हमारे पास जितनी भी एप्लीकेशंस हैं लाइक फेसबुक है, कोई भी चीज़ जिसे हम ऑनलाइन एक्सेस करें, वेदर दे आर दिस सिंपल स्लाइड्स और एनीथिंग एल्स दैट वी आर फाइंडिंग ऑनलाइन. सो वो सारी की सारी चीज़ें किसी स्पेसिफिक यूनिवर्सल पब्लिक सर्वर्स are the machines that constitute all the data that can be accessible by internet. So किसी न किसी सर्वर पर मौजूद होती हैं, चाहे वो हमारा फेसबुक का डाटा है, चाहे वो हमारा किसी और इंफॉर्मेशन रिलेटेड डाटा है दैट इज स्टोर्ड इन अवर सर्वर्स. सो आजकल क्या है, लेट अस टॉक अ बिट कंपैरिजन कि ओल्ड टाइम्स में क्या था और करंट टाइम्स में क्या है. ओल्ड टाइम्स के अंदर हम लोगों ने सिंपली अगर कोई वेबसाइट या कोई एप्लीकेशन अपलोड करनी है तो हमने क्या करना है, हमने उसको बनाने के बाद अपना एक सर्वर बनाना है जिसे हम खुद ऑर्गेनाइज करते हैं, खुद मैनेज करते हैं, खुद मेंटेन करते हैं एंड देन उसके बाद हम उसे पब्लिक तक पहुंचा सकते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली काम था. फिर वी हैव मेड अ उबर फॉर आवर सर्विस. लाइक अगर we're taking an example. So अगर Amazon
इतना रिच है कि वो एक बहुत हैवी सर्वर अफोर्ड कर सकता है, तो अमेजोन इज़ गोइंग टू मेक अ सर्वर एंड वी गाइज आर द यूजर्स. सो हम अमेजोन के यूजर्स हैं. लाइक आई हैव टेकन 2 एग्जाम्पल्स लाइक मरियम एंड वहाज. दीज आर 2 एग्जाम्पल्स. सो हमने सिंपल क्या किया, वी आर द यूजर्स ऑफ अमेजोन. हमने अमेजोन के पास सर्वर बहुत बड़ा है. सो अमेजोन ने सर्वर के पोर्शंस किए, देन उसने कुछ पोर्शन मुझे दे दिया, कुछ पोर्शन वहाज को दे दिया, कुछ पोर्शन कमिंग XYZ पर्सन्स को दे दिया. सो इस तरह से वी हैव क्रिएटेड एन ऊबर फॉर द सर्वर्स. सो दिस इज बेसिकली कॉल्ड द क्लाउड कंप्यूटिंग. एंड हमारे पास 2 जनरेशन हैं क्लाउड कंप्यूटिंग की. एक है फर्स्ट जनरेशन एंड द सेकेंड वन इज द सेकेंड जनरेशन. सो फर्स्ट जनरेशन में क्या था कि कोई भी इंसान, कोई भी बंदा जो इतना पैसे वाला है वो ऊबर बना सकता था सर्वर की. देन गूगल ने कुबरनेटिस इंट्रोड्यूस करवाया. सो कुबरनेटिस एक ओपन सोर्स फ्रेमवर्क है और कुबरनेटिस के अंदर एक प्रोसेस गूगल ने इंट्रोड्यूस करवाया दैट इज़ कॉल्ड माइक्रो सर्विसेज. सो उस मेथड से क्या करते थे, हम बड़ी बड़ी एप्लीकेशंस को छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर देते थे. सो दैट वाज एक्चुअली कॉल्ड माइक्रो सर्विसेज. तो गूगल ने पहले कुबरनेटिस को इंट्रोड्यूस करवाया जो कि एक ओपन सोर्स फ्रेमवर्क है जो कि हम भी यूज़ करेंगे इस कोर्स के अंदर. देन उसने क्या किया, उसने एक मेथड हमें इंट्रोड्यूस करवाया कुबरनेटिस पे काम करने के लिए, दैट वाज माइक्रो सर्विसेज. एंड व्हाट इज माइक्रो सर्विसेज? डिवाइडिंग अ बिग एप्लीकेशन और अ बिग information in small parts is called microservices. So यहाँ पर ये वाला जो point है that is highlighted in blue and red is the most important. Understand it very carefully. Microservices are deployed in Docker containers. Okay, and Kubernetes manages Docker containers. यानी हमारे Kubernetes Docker container को manage करें और हमारे Docker container के अंदर क्या है, microservices deploy हुई है. So this is called the second generation of cloud computing and it is also called cloud native computing. Okay, first generation is called cloud computing and the second generation is called cloud native computing. Keep it in your mind for MCQs. And this concept is also in your mind, in fact must be in your mind कि हमारा कुबरनेटिस डोकर कंटेनर को मैनेज करता है और डोकर कंटेनर के अंदर हमारी माइक्रो सर्विसेज डिप्लॉय होती हैं. सो दैट वाज द फर्स्ट लेक्चर एंड देन उसके बाद ये कुछ स्लाइड्स है दैट कॉन्स्टिट्यूट द सेम इन्फॉर्मेशन और इसकी आई थिंक सो 2 स्लाइड्स थी. यस, सो दिस कॉन्स्टिट्यूट द सेम इन्फॉर्मेशन एज आई हैव एक्सप्लेन एंड एज द टीचर एक्सप्लेन टू अस. सो सेकेंड थिंग जो इसी हमारे लेक्चर के अंदर एक्सप्लेन हुई थी दैट वाज द सिलेबस, कि हमारे क्वार्टर्स में सिलेबस किस तरह से डिवाइड होगा. और उसके बाद एक टारगेट गिवन किया गया हमें कि आफ्टर दिस कोर्स वी आर कैपेबल इनफ दैट वी कैन क्रिएट एप्लीकेशन लाइक फेसबुक. सो फेसबुक से ज़्यादा कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशन आई डोंट थिंक सो मैंने अभी तक देखी है जिससे लोग अर्निंग भी कर रहे हैं, फन भी कर रहे हैं, पर्सनल यूज़ भी कर रहे हैं, बिजनेस यूज़ भी कर रहे हैं. लाइक